नमस्ते। मैं उड़ीसा का रहने वाला हूँ और मेरे को स्लीप अपनिया की प्रॉब्लम थी। इतनी प्रॉब्लम थी कि मैं किसी के साथ सो भी नहीं सकता था। इतनी प्रॉब्लम थी मेरे को। तो लोकल दिखाया, वहाँ पे तो कुछ समझ में नहीं पाए। तो मैं वालटियर गया, वालटियर में दिखाया तो वहाँ पे सर का एड्रेस मिला, विकास अग्रवाल। तो सीधा मैं इधर उधर नहीं देख के सीधा मुंबई आ गया, कांदीवली ईस्ट में, और सर को दिखाया। सर मेरा प्रॉब्लम पकड़ के और मेरा सॉल्यूशन ऐसे किए हैं कि अभी मेरा यानी नई ज़िंदगी मिल गई मेरे को। इसीलिए मैं, सर मेरे लिए पूरा भगवान है। आपको क्या प्रॉब्लम थी? झटके आते थे सांस लेने में? आपको क्या होता था? रात को मैं सो नहीं पाता था। जैसे नींद यानी आँख बंद हुई और यानी खर्राटे इतने ज़ोर से चालू हो जाते थे और बीच बीच में यानी सांस बंद होके फिर झटके से मैं उठ जाता था और रात को अच्छे से सो भी नहीं पाता था। तो उसके सुबह उठने का नींद आते रहता? हाँ, सुबह उठने से मैं जैसे ही दुकान जाता था वहाँ पे ऐसे ही बैठे बैठे मेरे को नींद आ जाती थी। तो अभी 2 महीना हुआ ना? हाँ, अभी 2 महीना हुआ। यानी इतना रिलैक्स होकर सोता हूँ मैं, मेरे को पता ही नहीं चल रहा कि मेरे को ये बीमारी थी। सुबह उठने का आदत एकदम फ्रेश है? एकदम फ्रेश है। स्नोरिंग साउंड खत्म? कुछ पूरा एकदम खत्म हो गया। 100%? 100% सर। मैंने तो 100 नहीं गारंटी दी। आप सर ने गारंटी दी थी 80% की, लेकिन 100% क्योर हो गया मेरा।